हेलो एवरी वन वेलकम टू माई चैनल लर्न इंग्लिश बिंग्लिश मराठीत आई होप यू हैव हार्टेड द ट्वेंटी वर्ब्स फ्रॉम अवर प्रीवियस वीडियोज मैं आशा करते कि तुम्हें अपने आधी याडियो मधी वीस क्रियापद पाठ के लिए हस्तील. मैं आशा करती हूँ कि आपने हमारे पहले वीडियो से बीस क्रियापद याद कर लिए होंगे लेट्स लर्न टेन मोर वर्ब्स स्टार्टिंग विथ ए चला तर अपन ए ने शुरू होना क्रियापद शिकूया चले हम ए से शुरू होने वाले और दस क्रियापद सीख सीखते हैं क्विक रिवीजन ऑफ मीनिंग ऑफ वर्ड्स लाइक इंफिनेटिव सिंपल टेंस, थर्ड सिंगुलर जेर और प्रेजेंट पार्टिसिपल सिंपल पास्ट एंड पास्ट पार्टिसिपल पुढे वापरलेल्या काही शब्दांची झटपट उजळणी करूया जसे इन्फिनेटिव्ह म्हणजे मूळ क्रियापद सिंपल प्रेझेंटेन्स म्हणजे आय यू वी साठी वापरण्याचं साध्या वर्तमान काळातील रूप थर्ड सिंग्युलर म्हणजे ही शी इट साठी वापरण्याचं साध्या वर्तमान काळातील रूप जेरांड ऑर प्रेझेंट पार्टिसिपल म्हणजे चालू काळातील सर्व कर्त्यांसाठी म्हणजे आय यू वी दे वापरण्याचं रूप सिंपल पास्ट म्हणजे सर्व कर्त्यांसाठी साध्या भूतकाळात वापरण्याचं रूप तसंच पास्ट पार्टिसिपल म्हणजे सर्व कर्त्यांसाठी पूर्ण काळात वापरण्याचं रूप आगे आने वाले कुछ शब्दों का जल्दी जलदीसे या, अर्थ याद कर लेते हैं जैसे इन्फिनेटिव्ह यानी क्रिया का साधारण रूप सिंपल प्रेजेंट टेंस यानी साधारण वर्तमान काल में आई यू वी दे प्रयोग में आने वाला रूप थर्ड सिंगुलर यानी साधारण वर्तमान काल में इट के लिए प्रयोग में आने वाला रूप जेर और प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी अपूर्ण काल में सब कर्ताओं के लिए यानी आई यू वी दे He, she, it, के लिए प्रयोग में आने वाला रूप सिंपल पास्ट यानी साधारण भूतकाल में सब कर्ताओं के लिए प्रयोग में आने वाला रूप और पास्ट पार्टिसिपल यानी पूर्ण काल में कर्ताओं के लिए प्रयोग में आने वाला रूप सो लेट्स स्टार्ट सीरियल नंबर वर्ब मराठी मीनिंग हिंदी मीनिंग प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट थर्ड सिंगुलर gerund or present participle simple past and past participle 21 to adopt a d o p t मराठी मीनिंग अंगीकारणे किंवा दत्तक घेणे हिंदी मीनिंग गोद लेना अपनाना सिंपल प्रेजेंट अडॉप्ट a d o p t थर्ड सिंगुलर अडॉप्ट्स A D O P T S जरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल अडॉप्टिंग A D O P T I N G सिंपल पास्ट अडॉप्टेड A D O P T E D पास्ट पार्टिसिपल अडॉप्टेड A D O P T E D 22 टू अनॉय A डबल एन ओ वाइ टू अनॉय मराठी मीनिंग लावणे, लिवा त्रास देने हिंदी मीनिंग सताना या खिजाना। सिंपल प्रेजेंट अनॉय, डबल एन ओवा थर्ड सिंग्यूलर अनॉइज ए डबल एन ओ वायस और प्रेजेंट पार्टिसिपल अनॉइंग ए डबल एन ओ जी सिंपल पास्ट अनॉइड ए डबल एन ओवाईडीपल ए डबल एन ओ वाईडी थ्री आंसर एन एस डब्ल्यूआर मराठी मीनिंग उत्तर देने हिंदी मीनिंग उत्तर देना सिंपल प्रेजेंट आंसर एन एस डब्ल्यूआर third singular answers a n s w e r s gerund or present participle answering a n s w e r i n g simple past answered a n s w e r e d past participle answered a n s w e r e d 24 apologize टू अपोलोजाइज ब्रिटिश इंग्लिश स्पेलिंग एपीओ एल ओ जी आई एसई मराठी मीनिंग क्षमा मांगने हिंदी मीनिंग माफी मांगना सिंपल प्रेजेंट अपोलोजाइज एपीओ एल ओ जी आई एसई थर्ड सिंग्यूलर अपोलोजाइजिस एपीओ एल ओ जी आई एसईएस जेरांड और प्रेजेंट पार्टिसिपल अपोलोजाइजिंग A P O L O G I S I N G simple past apologized A P O L O G I S E D past participle apologized A P O L O G I S E D in american english apologize spelling A P O L O G I Z E simple present apologize a p o l o g i z e third singular apologizes a p o l o g i z e s gerund or present participle apologizing a p o l o g i z i n g simple past apologized a p o l o g i z e d past participle apologized a p o l o g i z e d E E D. This was to to appear. appear A -double -P -E A, -R. Appears, A -double P -E -A R मराठी मीनिंग लगने हिंदी मीनिंग दिखाई देना या लगना प्रेजेंट अपियर ए डब्बलपी ई ए आर थर्ड सिंगुलर अपयर्स ए P ई ए आर एस जेर और प्रेजेंट पार्टिसिपल अपियरिंग ए डबलपीर पास अपयर्ड ए डबलपीएरिपल अड एबलपीआरईडी ट्वेंटी सेवन टू अब एबलपीएल टू अपलॉडे प्रशंसा करी मीनिंग सराहना Simple present applaud, a, -P -L a u d. Third singular applauds, a double -P -L -A -U -D -S. Gerund or present participle applauding, a, -P -L -A -U -D -I -N -G. Simple past applauded, a, -P -L -A -U -D -E -D. Past participle applauded, a 28, to apply, a -Double p l y to apply मराठी मीनिंग अर्ज करना सिंट अप्लाय ए डबलपीएलवाय थर्ड सिंग्यूलर अप्लाइज ए डबलपीएलआईस जेर और प्रेजेंट l ए -I, -E i n g. सिंपल पास्ट अपलाइड ए डबल पी एल आई पार्टी अप्लाइड ए डबल पी एल आई ट्वेंटी नाइन टू अडल पी ओ आई एन टी टू अमण करीनिंग निपल प्रेजेंट अपी ओ आई एन टी Third singular appoints A-P-P-O-I-N-T-S. Gerand or present participle appointing A-P-P-O-I-N-T-I-N-G. Simple past appointed A-P-P-O-I-N-T-E-D. Past participle appointed A-P-P-O-I-N-T-E-D. 30. टू अप्रोच ए डबलपी आरओ एसी मरा मीनिंग जवर जाने कि हिंदी मीनिंग करीब आना सिल प्रेजेंट अप्रोच ए डबलपी आर ओ एसीएच थर्ड सिंग्यूलर अप्रोचिस ए डबलपी आर ओ एसीएच जेर और पार्टीपल अप्रोचिंग A double P R O A C H I N G. Simple past approached A double P R O A C H E D. Past participle approached A double P R O A C H E D. Enjoy by hearting these. Try to make sentences using them in tenses we have learned so far and type in comment box. आतापर्यत या क्रियापदांचा वापर करून वाक्य बनवण्याचा प्रयत्न करा आणि कमेंट बॉक्स मध्ये लिहा अभी तक जो काल हमने सीखे है उनमें ये क्रियापदों का प्रयोग करके वाक्य बनाने की कोशिश कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए शेयर आवर चैनल विथ फैमिली एंड फ्रेंड्स थैंक्स फॉर लिसनिंग बाय